जी दोस्तों, अगर आपकी गाड़ी के अंदर से भी ये आवाज़ आ रही है, ये देखें, ये दरवाज़ा खोलते हैं, ये दरवाज़ा खोला मैंने, इसके अंदर से ये देखें आवाज़ आ रही है, ये ये देखें आवाज़ आ रही है, ये आवाज़ आ रही है। आपने क्या करना है, आपने तेल लगाना है। कौन सा? ये देखें, इधर इधर तेल लगाना है आपने, ब्लैक वाला तेल नहीं लगाना। इस जगह पे आपने तेल लगाना है, ठीक है। कोई सा भी लगा लें, सरसों का तेल लगा लें, ठीक है। आप इधर ये देखें, इधर तेल लगाना है आपने, और काला तेल नहीं लगाना आप, जिस वजह से मट्टी ज़्यादा हो जाएगी और फिर दरवाजे कब्जे टूट जाते हैं जल्दी, ठीक है। यहाँ तो आपने ब्रेक ऑयल लगाना है, ठीक है, और या फिर मट्टी का तेल, और या फिर सरसों का तेल, ये तेल लगाने हैं आपने। इंशाल्लाह ये मसले हल हो जाएंगे आपके, कब्जे भी नहीं टूटेंगे आपके, ठीक है। अभी मैं यही काम करूँगा, ये अभी इसका मसला हल हो जाएगा। ये आवाज़ आई है आपकी? थैंक्स फॉर वॉचिंग।